ये एक वॉशरूम की पीपीआर कंप्लीट हो गई है। ठीक है, ये इधर से दूसरी वॉशरूम में कनेक्ट कर रहे हैं साथ। ये बाहर कंडक्टिंग पाइप जो रहते थे ये भी डलवा दिए हैं सारे। ये भी सारे इलेक्ट्रिकल वाले भी अपनी वर्किंग कर रहे हैं। ये छोटे मोटे इनके ये पाइप शेप थे, ये सामने डबियों में वो अपने कंप्लीट कर रहे हैं। और ये दूसरी शॉप आ गई हमारी, सेकंड शॉप। इसके ये बाहर वाले 2 किचन के पॉइंट दिए हैं। अगर इन केस फ्यूचर में अगर किचन शिचन का कोई सिंक वगैरह लगाते हैं तो उसके भी पाइप दे दिए अभी। ठीक है, और साथ ही अंदर से हमारा ये नीचे गीज़र के पॉइंट है 2, ऊपर वेंटी के पॉइंट है, और साथ ये पीपीआर की बाकी वर्किंग है इसमें। ये 2 शॉप हमारी कंप्लीट हो गई है।